अगर काफी ज्यादा लाउड साउंड या नॉइज हमारे कानों में एंटर कर जाए तो उसके साउंड वेव्स से हमारे कानों में मौजूद ईयर ड्रम फट जाएंगे। लेकिन ज्यादा आवाज का कानों में एंटर होने से हमारे ईयर ड्रम फट क्यों जाते हैं? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इन साउंड वेव्स में हमारे कानों में मौजूद एयर से ज्यादा प्रेशर होता है। जैसे ही ये साउंड वेव्स हमारे कानों में एंटर करते हैं तो ईयर ड्रम्स में मौजूद डेलिकेट मेम्ब्रेन इन साउंड वेव्स को झेल नहीं पाता है और हमारे ईयर ड्रम्स फट जाते हैं। फिर हमें सुनाई देने में दिक्कत आने लगती है। कुछ हफ्तों के बाद जब ईयर ड्रम खुद को हील कर लेता है तो हमें दोबारा सुनाई देने लगता है।